Good morning, students. Hope you are doing well these days. I also hope that you are utilizing your time to nurture some creativity. Today we are going to read this chapter, Three Questions. This story has been written by Leo Tolstoy. Leo Tolstoy was a great Russian writer who is regarded as one of the greatest authors of all time. He was in Russia and he has written many stories. Many movies have been produced on his plays. And the important is War and Peace. Many books also he has written. You can see there. Well, let's come to the chapter. In everyone's mind, there are some questions which needed to be answered. But sometimes we get answers and sometimes we don't. Let's see what are the three questions in this story and how are they answered. A king has three questions and he is seeking answers to them. What are the questions? Does the king get what he wants? So, the thought came to a certain king that he would never fail if he knew three things. These three things were: what is the right time to begin something? Which people should he listen to? What is the most important thing for him to do? Of course, it is a very important question. If we know when to begin something, then we will not fail. If we know which people are good, who are good for us to take some advice, we will not fail. Also, on the same hand, we must know what is the most important thing to do. If we will waste our time in doing useless things, we will never be able to succeed. So the king therefore sent messengers throughout his kingdom, promising a large sum of money to anyone who would answer these questions. Many wise men came to the king, but they all answered his questions differently. In reply to the first question, some said, "The king must prepare a timetable." Timetable, you know that it is a schedule of doing something. Timetable is a schedule according to which we perform some works. As you have timetable in school, according to which periods are arranged. Only in this way, they said, could he do everything at its proper time. Others said that it was impossible to decide in advance the right time for doing something. Of course, hum ye baat nahi bata sakte hain ki kisi cheez ko kab karna hai. Advance mein ye part decide nahi ki ja sakti hai. The king should notice all that was going on. Avoid foolish pleasures and always do whatever seemed necessary at that time. तो किंग को सब कुछ नोटिस करना चाहिए, बेकार की चीज़ों, फुलिश प्लेजर्स, बेकार की प्लेजर्स, जॉयज, ये सब जो शौक़ होते हैं, इन सब चीज़ों को अवॉइड करना चाहिए और उसी को करना चाहिए जो उस टाइम पर नेसेसरी या इम्पॉर्टेंट है. येट अदर्स सैड दैट द किंग नीडेड अ काउंसिल ऑफ वाइज मैन हु वुड हेल्प हिम act at the proper time. तब कईयों ने कहा कि किंग को एक एडवाइस चाहिए, वाइज मैन की काउंसिल की ज़रूरत पड़ेगी, जो हमेशा उसको सलाह देंगे, एडवाइस देंगे और
सही टाइम पर एक्ट करने में उसकी मदद करेंगे. दिस वॉज बिकॉज वन मैन वुड फाइंड इट इम्पॉसिबल टू डिसाइड करेक्टली विदाउट हेल्प फ्रॉम अदर्स द राइट टाइम फॉर एवरी एक्शन. ये इसलिए क्योंकि एक आदमी के लिए, एक पर्सन के लिए ये डिसाइड करना बहुत मुश्किल होगा दूसरों की हेल्प के बिना कि किस टाइम पर कोई एक्शन किया जाना चाहिए. एज यू कैन सी काउंसिल इज अ ग्रुप ऑफ पीपल चोजन टू गिव एडवाइस और मेक रूल्स. बट देन अदर्स सैड दैट देयर वर सम थिंग्स दैट कुड बी अर्जेंट. लेकिन तब कुछ ने कहा कि औरों ने कहा कि कुछ ऐसी चीज़ें भी होती हैं जो अर्जेंट होती हैं. फॉर एग्ज़ाम्पल आप इसी सिचुएशन को ले लीजिए. अब अगर हमारे पास कोई कंस्ट्रक्शन हमें करना है लेकिन ये टाइम आ गया, इट इज़ अर्जेंट, वी नीड टू फॉलो इट, वी नीड टू डील विद दिस टाइम. सो दीज थिंग्स कुड नॉट वेट फॉर द डिसीजन ऑफ द काउंसिल. इन ऑर्डर टू डिसाइड द राइट टाइम फॉर डूइंग समथिंग इट इज़ नेसेसरी टू लुक इन टू द फ्यूचर. And only magicians can do that. Magicians, do you know? Of course, jadugar, wizards. They can do it. The king therefore would have to go to magicians. तो लोगों ने कहा, उनके सलाहकारों ने कहा कि हमेशा हम ये timetable के according चलें ये possible नहीं है क्योंकि कुछ चीज़ें urgent हो सकती हैं और वो चीज़ें किसी का वेट भी नहीं करती हैं. तो इसके लिए किंग को फ्यूचर में देखना की कैपेसिटी होनी चाहिए. एक ये ज़रूरी है कि फ्यूचर में देखा जाए और उसके लिए केवल मैजिशियंस ही कर सकते हैं. तो किंग को मैजिशियंस के पास जाना चाहिए. इन देयर आंसर्स टू द सेकंड क्वेश्चन सम सैड दैट द पीपल most necessary to the king were his counselors. Others said the priests. A few others chose the doctors. And yet others said that his soldiers were the most necessary. Ab second question ki kaun hai jo important person king ke liye hai. Kaiyon ne kaha, kai logon ne kaha ki king ke liye sabse important person hote hain unke counselors जो उनको सलाह देंगे. अदर्स ने सैड द प्रीस्ट, और उन्होंने कहा कि प्रीस्ट क्योंकि वो तो फ्यूचर में भी देख सकते हैं, ज्योतिषी होते हैं और कभी कभी तो मौसम और इन सब चीज़ों को कंट्रोल कर सकते हैं, उन्होंने बताया होगा. अ फ्यू अदर्स चोज द डॉक्टर्स, कुछ ने चूज़ किया था होगा डॉक्टर को. और क्यों? क्योंकि डॉक्टर ही हैं जो हेल्थ फैसिलिटी दे सकते हैं, लोगों के हेल्थ प्रॉब्लम्स को रोक सकते हैं और लोगों के हेल्थ बिहेवियर्स को देख करके इमरजेंसी की सिचुएशन के बारे में भी अंदाज़ा लगा सकते हैं. एंड येट अदर्स सैड दैट हिज सोल्जर्स वर द मोस्ट नेसेसरी. सोल्जर्स नेसेसरी हैं ऑफकोर्स क्योंकि आपको अपने आप को डिफेंड करना पड़ सकता है, अपनी सीमाओं की रक्षा करनी पड़ सकती है, ज़रूरत पड़ने पर औरों पर भी अटैक करना पड़ सकता है. तो सोल्जर्स भी इम्पॉर्टेंट बताए कई लोगों ने. टू द थर्ड क्वेश्चन सम सैड साइंस. अब किंग का थर्ड क्वेश्चन क्या था? व्हाट इज द मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग टू डू, इज इट सो दैट ही शुड नॉट वेस्ट टाइम इन यूजलेस टास्क. तो इस आंसर्स में, इस क्वेश्चन के आंसर में कुछ ने ही चूज़ किया साइंस, कुछ ने चूज़ किया फाइटिंग, एंड येट अदर्स रिलीजियस वर्शिप. एज द आंसर्स टू दिस हिज क्वेश्चंस वर सो डिफरेंट द किंग वाज नॉट सेटिस्फाइड एंड गेव नो रिवॉर्ड. अब उसके आंसर्स इतने डिफरेंट थे, सभी लोगों के आंसर्स जो थे वो इतने डिफरेंट थे कि किंग सेटिस्फाइड नहीं हुआ और उसने कोई रिवॉर्ड यानी कि कोई प्राइज नहीं दिया. इंस्टेड ही डिसाइडेड टू सीक द एडवाइस ऑफ अ सर्टन हर्मिट
who was widely known for his wisdom. Hermit. Hermit kaun hote hain? Sage, saint, ya phir sadhu, jisko aap keh sakte hain. Hermit, a person who lives alone and leads a simple life. आप इसको another words में सन्यासी भी कह सकते हैं. तो hermit के पास जाने के लिए decide किया king ने. अब वो hermit कहाँ रहता था? The hermit lived in a wood The hermit lived in a wood which he never left. He saw no one but simple people. And so the king put on ordinary clothes. Before he reached the hermit's hut, the king left his house with his bodyguard and went on alone. So before he reached the hermit's hut, the king, first of all, put ordinary clothes, left his horse with his bodyguard and went on alone. So hermit ek wood, yani ki forest mein rehta tha, ek chote se forest mein rehta tha. और वो केवल ordinary यानी कि simple लोगों से मिलते थे. King जैसे लोगों से वो hermit नहीं मिलते थे. तो इसीलिए king ने सीधे साधे साधारण से कपड़े पहने और अपने अंगरक्षकों को भी, अपने bodyguards को भी hermit की cave, hermit के hut पे जाने से पहले बाहर छोड़ दिया और वो अकेले गए. The king, as the king came near the hermit's hut, he saw the hermit digging the ground in front of his hut. जब king hermit की hut के पास पहुँचे, तो उन्होंने देखा कि hermit जो थे, जो सन्यासी थे, वो अपने hut के पास का सामने वाला ground को खोद रहे थे. He greeted the king and continued digging. उन्होंने king को greet किया, उनका अभिवादन किया, उनका स्वागत किया, वेलकम किया और उसके बाद डिगिंग की प्रोसेस जो थी उसको कंटिन्यू कर दिया. द हर्मिट वॉज ओल्ड एंड वीक एंड एज ही वर्कड ही ब्रेथड हैवीली. हर्मिट जो थे वो वीक थे, ओल्ड थे और इसीलिए जब वो काम कर रहे थे तो वो ब्रेथ कर रहे थे, जो ब्रीद कर रहे थे वो हैवीली कर रहे थे. The king went up to the hermit and said, I have come to you, wise hermit, to ask you to answer three questions. How can I learn to do the right thing at the right time? First question, who are the people I need most? And what affairs are the most important? The hermit listened to the king but did not speak. He went on digging. You are tired, said the king. Let me take the spade and work in your place. You can see that hermit is working and king is asking for spade from him. Thanks, said the hermit, giving the king his spade. Then he sat down on the ground. तो किंग जब हर्मिट के पास आए, उन्होंने उनसे पूछा वही तीन क्वेश्चन. हाउ कैन आई लर्न टू डू द राइट थिंग एट द राइट टाइम. मैं कैसे सही समय पर सही काम करने के बारे में सीख सकता हूँ. हु आर द पीपल आई नीड मोस्ट. वो कौन से लोग हैं जिनको कि मुझे सबसे ज़्यादा ज़रूरत है. और वो अफेयर्स, वो काम, वो बिजनेस, वो थिंग्स मैटर्स कौन से हैं जिनको, जो मुझे सबसे ज़्यादा चाहिए. सॉरी फॉर द इंटरप्शन चिल्ड्रन, लेट्स कम टू द टेक्स्ट अगेन. ओके, तो हर्मिट ने किंग को सुना लेकिन उन्होंने कुछ कहा नहीं. तो वो अपना डिगिंग का जो काम था उसको करते रहे. तो किंग ने कहा, यू आर टायर्ड, तुम थके हुए हो, तो मुझे ये स्पेड लेकर अपनी जगह पर काम करने दो. हर्मिट ने थैंक्स कहा और
किंग को स्पेड दे दिया और आराम करने के लिए बैठ गए. व्हेन द किंग हैड डग टू बेड्स, किंग ने दो बेड डिग कर ली थी. पास्ट ऑफ डिग इज डग. तो बेड्स मीन्स फूलों की जो क्यारियाँ होती है ना, जो बनाई जाती हैं, जिसमें फूल लगाए, जिसमें वो लगाए जाते हैं, बीज डाले जाते हैं, स्मॉल पैचेस ऑफ ग्राउंड फॉर प्लांट्स. ही स्टॉप्ड एंड रिपीटेड हिज क्वेश्चंस. जब उन्होंने दो बेड खोद ली, बना ली, तो उन्हें लगा कि टाइम हो रहा है और हर्मिट ने तो कोई रिप्लाई नहीं किया. तो उन्होंने दोबारा, वो रुके, दोबारा से अपने क्वेश्चन रिप्लाई किए, रिपीट किए सॉरी, लेकिन हर्मिट ने अब भी कोई आंसर नहीं दिया. बट स्टूड अप स्ट्रेचिंग आउट हिज हैंड फॉर द स्पेड एंड सैड, नाउ यू रेस्ट एंड लेट मी वर्क. लेकिन हर्मिट ने उनकी बात का जवाब नहीं दिया, बल्कि वो उठे और उनसे रिक्वेस्ट की कि अब तुम आराम करो और मुझे काम करने दो. बट द किंग डिड नॉट गिव हिम द स्पेड एंड कंटिन्यूड टू डिग. लेकिन किंग ने उनको स्पेड नहीं दिया और कंटिन्यू करते रहे वो खोदने में के लिए. अच्छा, व्हाट इज अ स्पेड? ये स्पेड क्या होती है? स्पेड आप जैसे इसमें देख भी सकते हो, इट इज अ कुदाल. स्पेड होती है कुदाल, फावड़ा, ये सब होता है ना, तो इसको कहते हैं स्पेड हिंदी में, कुदाल या फावड़ा. ठीक है. वन आवर पास्ड देन अनदर. द सन वेंट डाउन बिहाइंड द ट्रीज एंड एट लास्ट द किंग स्टक द स्पेड इनटू द ग्राउंड एंड सेड, आई केम टू यू वाइज मैन फॉर एन आंसर टू माई क्वेश्चंस. इफ यू कैन गिव मी नो आंसर, टेल मी सो एंड आई विल रिटर्न. तो वन आवर, टू आवर, थ्री आवर, वन आवर हो गए, टू आवर हो गए, सन नीचे चले गया, ट्रीज के पीछे चले गए, यानी कि शाम हो गई, और आखिर में किंग ने स्पेड को जोर से ज़मीन में मारा, स्टक. ऐसे ज़मीन में स्टक कर दिया, गाड़ दिया ज़ोर से, मतलब थोड़ा सा गुस्से में. और उन्होंने कहा, आई केम टू यू वाइज मैन, मैं तुम्हारे पास आया था मेरे क्वेश्चंस के आंसर्स के लिए, बट इफ़ यू कैन गिव मी नो आंसर, टेल मी सो एंड आई विल रिटर्न होम, मैं चले जाऊँगा. हेयर कम्स समवन रनिंग, सैड द हर्मिट. हर्मिट ने तब कहा कि कोई आ रहा है. बेड्स क्या होते हैं? अभी मैंने आपको बताया ही था, स्मॉल पैचेस ऑफ ग्राउंड फॉर प्लांट्स. ये फेंटेड है, थोड़ी देर बाद यूज होगा, ये वर्ड आएगा, आप देखिएगा. टिल देन लेट्स कम टू द कॉम्प्रिहेंशन चेक. व्हाई डिड द किंग वांट टू नो आंसर्स टू थ्री क्वेश्चंस? किंग वांट टू नो द आंसर्स टू थ्री क्वेश्चंस बिकॉज ही वॉन्ट टू सक्सीड. देखिए सबसे पहले लिखा हुआ है, जहाँ पर टेक्स्ट स्टार्ट हुआ है वहीं पर लिखा था. ये देखिए, द किंग वॉन्टेड टू नो आंसर्स टू थ्री क्वेश्चंस बिकॉज ही वुड नेवर फेल इफ ही न्यू थ्री आंसर्स. उनके माइंड में थॉट आया था कि अगर उन्हें वो थ्री क्वेश्चंस पता होंगे तो वो कभी भी फेल नहीं होंगे. अब क्वेश्चन टू, मैसेंजर्स वर सेंट थ्रू आउट द किंगडम टू फेच वाइज मैन. वाइज मैन को फेच यानी कि लाने के लिए, टू फाइंड आंसर्स टू द क्वेश्चंस, क्वेश्चंस का आंसर्स ढूंढने के लिए, या फिर टू लुक फॉर द वाइज हर्मिट, वाइज हर्मिट को ढूंढने के लिए, या फिर फोर्थ ऑप्शन है, टू अनाउंस रिवॉर्ड फॉर दोज हु कुड आंसर द क्वेश्चंस. ये इस बात का अनाउंस करने के लिए कि जो आंसर देगा उसको रिवॉर्ड मिलेगा. पहला ऑप्शन देखिए, टू फेच वाइज मैन. क्या
क्या करना था वाइज मैन को ला करके, उन्हें तो केवल आंसर्स चाहिए थे ना, टू फाइंड आंसर्स टू द क्वेश्चंस, ये ऑप्शन सही है। फिर तीसरा टू लुक फॉर द वाइज हर्मिट, नहीं किंग तो खुद चले गए थे। टू अनाउंस अ रिवॉर्ड फॉर दोज हु कुड आंसर द क्वेश्चंस, उस पर्सन के लिए रिवॉर्ड इनाम प्राइज अनाउंस करना जो कि ये आंसर दे सके, इस जो कि क्वेश्चंस का आंसर दे सके। आई डोंट थिंक इट इज़ नीडेड, इट इज़ राइट ओनली द सेकेंड ऑप्शन टू फाइंड आंसर्स टू द राइट टू द क्वेश्चंस इज करेक्ट। नाउ सेकेंड पार्ट ऑफ द स्टोरी, द किंग टर्न्ड राउंड एंड सॉ अ बियर्डेड मैन रनिंग थ्रू देम, रनिंग सॉरी टुवर्ड्स देम, His hands were pressed against his stomach from which blood was flowing. When he reached the king, he fainted and fell to the ground. देखिए fainted आया ना, वो ऊपर दिया था और लेकिन fainted has been used here. तो जब hermit ने king को कहा look someone is coming here running, तो king पीछे मुड़े, उन्होंने देखा कि एक bearded man यानी कि दाढ़ी वाला आदमी उनकी तरफ आ रहा था। His hands were pressed against his stomach. उन्होंने अपने हैंड अपने स्टमक पर लगाए हुए थे, दबा रखा था स्टमक को अपने हैंड से। और जब वो किंग के पास पहुंचा तो वो बेहोश हो गया और ज़मीन पर गिर गया। The king and the hermit removed the man's clothing and found a large wound in his stomach. किंग और हर्मिट ने मैन की क्लोथिंग को हटाया और देखा कि वहाँ पर एक स्टमक में एक बड़ा सा वुंड था, इंजरी थी। द किंग वॉश्ड एंड कवर्ड इट विद हिज हैंडकरचीफ, नॉट हैंडकरचीफ बट हैंडकरचीफ। किंग ने उस वुंड को धोया और अपने हैंडकरचीफ से कवर कर दिया। बट द ब्लड वुड नॉट स्टॉप फ्लोइंग, ब्लड नहीं रुका। द किंग रीड्रेस्ड द वुंड अंटिल एट लास्ट द ब्लीडिंग स्टॉप्ड। तो किंग ने बार बार वुंड को रीड्रेस किया, बार बार ड्रेस अगेन किया, उसको बार बार बैंडेज की, जब तक कि वो ब्लीडिंग नहीं रुक गई। The man felt better and asked for something to drink. The king brought fresh water and gave it to him. By this time, the sun has set. By this time, the sun had set and the air was cool. King ने जब man थोड़ा सा ठीक हो गया तो king ने man को पानी पीने के लिए दिया और तब तक सन छिप गया था और एयर कूल हो गई थी, मीन्स टेम्परेचर भी थोड़ा सा कम हो गया था। तो किंग विद द हर्मिट्स हेल्प कैरीड द वुंडेड मैन इनटू द हट एंड लेड हिम ऑन द बेड, उसको बेड पर लिटा दिया मैन को। द मैन क्लोज्ड हिज आइज एंड ले क्वाइट, द मैन क्लोज्ड हिज आइज एंड ले क्वाइट। The king, tired by his walk and the work he had done, lay down on the floor and slept through the night. When he awoke, it was several minutes before he could remember where he was or who the strange bearded man lying on the bed was. तो जब king थकान की वजह से वो अपने चलने की वजह से और फिर काम करने की वजह से थक गए थे तो वो फ्लोर पर ही सो गए और लेट गए और सो गए। और जब वो उठे तो उन्हें इट वॉज सेवरल मिनट्स बिफोर ही कुड रिमेम्बर, तो उनके जागने और उनको इस बात के याद आने के बीच में बहुत मिनट थे, यानी कि उनको बहुत मिनट ये सोचने में ये याद करने में ही लग गए कि वो कहाँ थे, वेयर ही वॉज और हु द
strange bearded man lying on the bed was. वो जो मैन था जो फ्लोर जो उनके पास बेड पे लेटा हुआ था वो कौन था, इस बात को रिमाइंड करने में, दोबारा से रिमेंबर करने में ही उनको काफ़ी देर लग गई. फॉरगिव मी, फॉरगिव मी, सैड द बियर्डेड मैन इन अ वीक वॉइस व्हेन ही सॉ दैट द किंग वॉज अवेक. जब उन्होंने देखा कि किंग अवेक जाग गए थे, अवेक थे, तो उस बियर्डेड मैन ने वीक वॉइस में कहा फॉरगिव मी. तो किंग ने क्या कहा, आई डू नॉट नो यू एंड हैव नथिंग टू फॉरगिव यू फॉर, सेड द किंग. यू डू नॉट नो मी बट आई नो यू. आई एम द एनिमी ऑफ योर्स हु सोर रिवेंज ऑन यू बिकॉज यू पुट माई ब्रदर टू डेथ एंड सीज्ड माई प्रॉपर्टी. I know you had gone alone to see that hermit, and I made up my mind to kill you on your way home. तुम मुझे नहीं जानते हो, उस bearded man ने कहा, लेकिन मैं जानता हूँ. But I know you. मैं तुम्हारा एक enemy हूँ, वो enemy हूँ जिसने तुम्हारे ऊपर बदला लेने की swore की थी, swear किया था. Swear का past होता है स्वर, एंड स्वेयर मीन्स कसम खाना. मैंने कसम खाई थी आपसे रिवेंज लेने की. बिकॉज यू पुट माई ब्रदर टू डेथ एंड सीज्ड माई प्रॉपर्टी. आपने मेरे ब्रदर को पनिशमेंट दी थी डेथ की, और मेरी प्रॉपर्टी जो थी आपने वो सीज कर ली थी, कैप्चर कर ली थी, छीन ली थी. देखो नीचे लिखा है टुक बाय फोर्स. सीज इज टुक बाय फोर्स. सॉरी, लेट मी टेल यू कि एक वर्ब अगर कोई भी है जैसे ये सीज्ड, तो इसका मीनिंग भी आप हमेशा पास्ट में ही देंगे. सीज्ड का अगर आप टेक बाय फोर्स देंगे तो मीनिंग गलत होगा. सो सीज्ड का मीनिंग होगा टुक बाय फोर्स. सो उन्होंने कहा कि मैं, मुझे उम्मीद थी, मैंने आपको देख, मुझे पता था कि आप अकेले आए हैं हर्मिट से मिलने के लिए, और मैंने अपना माइंड पूरी तरह से बना लिया था. आई मेड अप माई माइंड, मैंने डिसाइड कर लिया था कि जब आप लौट रहे होंगे, अपने घर पे होंगे, तो मैं आपको किल कर दूंगा, मैं आपको मार दूंगा. बट द डे पास्ड एंड यू डिड नॉट रिटर्न, सो आई लेफ्ट माई हाइडिंग प्लेस and I came upon your bodyguard. But when the day passed and you did not return, जब तुम नहीं आए, पूरा दिन पास हो गया, तो मैं अपनी hiding place से निकला, उस जगह से निकला जहाँ पर मैं छुपा हुआ था, और मैं तुम्हारे came upon, यानी कि मैंने attack कर दिया आपके bodyguard पर, who recognized me and wounded me. उसने मुझे पहचान लिया और मुझे घायल कर दिया, इंजर कर दिया. आई एस्केप्ड फ्रॉम हिम बट आई शुड हैव डाइड इफ यू हैड नॉट ड्रेस्ड माई वुंड्स. आई विश्ड टू किल यू एंड यू हैव सेव्ड माई लाइफ. नाउ इफ आई लिव आई विल सर्व यू एज योर मोस्ट फेथफुल सर्वेंट एंड विल ऑर्डर माई सन्स टू डू द सेम. Forgive me. तो उसने कहा, उन्होंने कहा, बट बियर्डेड मैन ने, कि मैं तो आपका एनिमी था, मैंने तो आपके ऊपर आपको मारना चाहा था, पर जब आप, मैंने सोचा कि आपको, आप जब हर्मिट से मिलके लौट रहे होंगे उस टाइम आपको मार दूंगा, लेकिन जब आप बहुत देर तक नहीं आए तो मैंने आपके बॉडीगार्ड पर ही अटैक कर दिया. उसने मुझे पहचाना और मुझे इंजर कर दिया, वुंड कर दिया, घायल कर दिया. मैं उससे बचा, उससे बच करके आया. आई एस्केप्ड फ्रॉम हिम, लेकिन मैं मर सकता था. आई शुड हैव डाइड अगर तुमने मेरी, अगर आपने मेरी ड्रेसिंग नहीं की होती वुंड्स की. मैंने आपको मारने की इच्छा रखी, लेकिन तो आपने मुझे बचाया. तो अगर मैं बच जाता हूँ, इफ़ आई लिव, मैं आप को सर्व करूँगा, मैं आपकी सेवा करूँगा एज
योर मोस्ट फेथफुल सर्वेंट, आपका सबसे फेथफुल वफादार सर्वेंट बनके आपकी सेवा करूँगा, और उसके बाद अपने सन्स को भी, अपने जो सक्स जो बेटे होंगे जो मेरे बाद होंगे उनको भी मैं इस बात के लिए ऑर्डर कर दूंगा, आप मुझे फॉरगिव कर दीजिए। द किंग वॉज हैप्पी टू हैव मेड पीस विद हिज एनिमी सो ईजीली एंड टू हैव हिम हैव वन हिम ओवर एज अ फ्रेंड। किंग इस बात से बहुत खुश थे कि उन्होंने अपने एक फ्रेंड, एक एनिमी के साथ इतनी जल्दी, इतनी ईजीली दुश्मनी ख़त्म कर ली और उसे एक फ्रेंड की तरह से भी जीत लिया। ही नॉट ओनली फॉरगेव हिम बट ऑल्सो सैड बट सैड ही वुड सेंड हिज सर्वेंट्स एंड हिज ओन डॉक्टर टू लुक आफ्टर हिम एंड ही प्रॉमिस्ड टू गिव बैक द मैन हिज प्रॉपर्टी। उन्होंने ना केवल उस मैन को माफ़ कर दिया, बियर्डेड मैन को किंग ने ना केवल माफ़ कर दिया बल्कि ये भी कहा कि वो अपने सर्वेंट्स और अपने डॉक्टर को उसकी देखभाल करने के लिए भेजेंगे। लुक आफ्टर मीन्स देखभाल करना, टेक केयर करना। एंड देन ही प्रॉमिस्ड टू गिव बैक द मैन हिज प्रॉपर्टी। उन्होंने प्रॉमिस किया कि उस मैन की प्रॉपर्टी उसको वापस लौटा देंगे। लीविंग द वंडेड मैन द किंग वेंट आउट ऑफ द हट एंड लुकड राउंड फॉर द हर्मिट बिफोर गोइंग अवे। ही विश्ड वंस मोर टू गेट आंसर्स टू हिज क्वेश्चंस। अब किंग को कल रात से आंसर्स नहीं मिले थे अपने क्वेश्चंस के, तो किंग उस वंडेड मैन को छोड़कर के बाहर आए और एक बार जाने से पहले वो उस उन हर्मिट से मिलना चाहते थे ताकि अपने क्वेश्चंस के आंसर उन्हें मिल पाएं। द हर्मिट वॉज ऑन हिज नीज सोइंग सीड्स इन द बेड्स दैट हैड बीन डग द डे बिफोर। द किंग वेंट अप टू द हर्मिट एंड सैड फॉर द लास्ट टाइम आई बेग यू टू आंसर माई क्वेश्चंस वाइज मैन। तो जब किंग वहाँ पहुँचे तो हर्मिट क्या कर रहे थे, अपने नीज पर बैठकर सीड्स को सो कर रहे थे यानी कि ज़मीन में बो रहे थे। किंग उनके पास गए और कहा लाफ फॉर द लास्ट टाइम, आखिरी टाइम के लिए, सिर्फ लास्ट बार मुझे, मैं आपसे ये रिक्वेस्ट करता हूँ, आई बेग यू, ताकि कि आप मुझे मेरे क्वेश्चंस का रिप्लाई दे दें। तो हर्मिट ने क्या कहा, You have already been answered. It is a very surprising reply by the hermit at this time. Hermit ने king से questions के बारे में तो कोई ज़्यादा बात की ही नहीं है, वैसे भी hermit ने king से कोई ज़्यादा कुछ नहीं बोला है, and still he says, You have already been answered. As said the hermit. Still bending down to the ground and looking up at the king as he stood before him. Zameen mein baithe baithe hi king ko dekhkar hermit ne kaha, You have been answered. How have I been answered? What do you mean? King ne poocha hairan hokar ke ki ye mujhe kaise answer mila hai? How have I been answered? What do you mean by that? Do you not see? Replied the hermit, If you had not pitied my weakness yesterday and had not dug these beds for me, you would have gone away. Agar tum ne meri weakness par pity nahi ki hoti, pity means kindness show karna, to show kindness, daya dikhana, daya karna, aur ye in beds ko mere liye dig na kiya hota, you would have gone away. Then that man would have attacked you and you would have wished you had stayed with me. Tab us man ne tum par attack kar diya hota aur aapne wish ki hoti ki
शिकाश आप मेरे साथ होते, हर्मिट ने कहा. सो द मोस्ट इम्पॉर्टेंट टाइम वॉज वेन यू वर डिगिंग द बेड्स. सबसे इम्पॉर्टेंट टाइम कौन सा था? जब आप बेड्स को डिग कर रहे थे. एंड आई वॉज द मोस्ट इम्पॉर्टेंट मैन, एंड टू डू मी गुड वॉज योर मोस्ट इम्पॉर्टेंट बिजनेस. सबसे इम्पॉर्टेंट टाइम कौन सा था आपके लिए? बेड्स को खोदना. तो आपके लिए सबसे इम्पॉर्टेंट पर्सन कौन था? मैं. और सबसे इम्पॉर्टेंट टास्क क्या था? मुझे गुड करना है, मेरे लिए गुड करना, यानी कि मेरे लिए बेनिफिट करना. आफ्टरवर्ड्स व्हेन द मैन रैन टू अस, द मोस्ट इम्पॉर्टेंट टाइम वॉज व्हेन यू वर केयरिंग फॉर हिम. सबसे इम्पॉर्टेंट टाइम कौन था उसके बाद जब वो मैन आपके पास आया? वो जब आप उसकी केयर कर रहे थे. बिकॉज इफ यू हैड नॉट ड्रेस्ड हिज वंड्स ही वुड हैव डाइड विदाउट हैविंग मेड पीस विद यू. अगर आपने उसकी ड्रेसिंग नहीं की होती, अगर आपने उसके वंड्स की ड्रेसिंग नहीं की होती, तो क्या होता? वो आपसे बिना पीस किए बिना, बिना दोस्ती किए बिना, आपसे शांति किए बिना ही उसकी डेथ हो जाती. सो ही वॉज द मोस्ट इम्पॉर्टेंट मैन, एंड वट यू डिड फॉर हिम वॉज योर मोस्ट इम्पॉर्टेंट बिजनेस. रिमेंबर देन, देयर इज ओनली वन टाइम दैट इज इम्पॉर्टेंट, एंड दिस इज, एंड दैट टाइम इज नाउ. तो कौन सा टाइम है जो इम्पॉर्टेंट है? दैट इज नाउ. इट इज़ द मोस्ट इम्पॉर्टेंट टाइम बिकॉज इट इज़ द ओनली टाइम वी हैव एनी पावर टू एक्ट. द मोस्ट नेसेसरी पर्सन इज द पर्सन यू आर विद अ पर्टिकुलर विद एट अ पर्टिकुलर मोमेंट. आपके लिए सबसे इम्पॉर्टेंट पर्सन कौन सा है जो उस टाइम पर आपके साथ है? नाउ इज द मोस्ट इम्पॉर्टेंट टाइम, एंड द पर्सन विद यू एट दैट टाइम इज द मोस्ट इम्पॉर्टेंट पर्सन. फॉर नो वन नोज वॉट विल हैपन इन द फ्यूचर एंड वेदर वी विल मीट एनीवन एल्स. The most important business is to do that person good, because we were sent into this world for that purpose alone. तो सबसे important business, सबसे important task कौन सा है? उस person का good करना, उस person का benefit करना, क्योंकि हम इसी काम के लिए इस world में आए हैं. So students, let's revise. According to the hermit, who is the most important person? The person who is with us at this moment, any moment, now. Which is the most important time for us? That is now. The most important person is the person who is with us at any moment. And the task is, the most important task is to do benefit to that person. For example, आप इसी situation को ले लीजिए. जो पहले का होता वो कुछ नहीं कर सकते हम, है ना? लेकिन अभी हमारे लिए सबसे important time है जब हम अपने आप को क्वारंटीन कर सकते हैं और अपने आप को सेव कर सकते हैं. वो हमारे साथ सबसे इम्पॉर्टेंट पर्सन कौन है? वो जो हमारे साथ हमारे घर में रहते हैं, पीपल विद अस. हमें उन्हीं का बेनिफिट करना है, उन्हीं के लिए हमें बेटर करना है, उन्हीं के साथ हमें टाइम स्पेंड करना है,
This is the best time for us. Thank you, students.